अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म अली और आप देख रहे हैं ऑलराउंडर टेक्नीशियन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम नेशनल 1/4 का ये कंप्रेसर है, इससे मुकम्मल टेस्ट करने का तरीका सीखेंगे। टेस्ट बत्ती के साथ भी और इस मीटर के साथ भी, दोनों तरीक़ों से। जी दोस्तों, ये इसकी कॉमन, ये रनिंग और ये स्टार्टिंग। अब इसे मीटर के साथ चेक करते हैं। ये आप बज़र की आवाज़ सुन सकते हैं, ये ठीक है। ये दोनों, ये रनिंग, स्टार्टिंग। अब दोस्तों, इसे ट्रक चलाने की कोशिश करते हैं। अगर आपके पास रिले मौजूद नहीं तो आप ट्रक कैसे चला सकते हैं। मीटर इसमें लगा लेते हैं। एक लीड कॉमन पे और एक रनिंग पे, और एक पेचकस की मदद से हम इन दोनों को आपस में शॉर्ट करेंगे। ये दोस्तों, चलो ट्राई करते हैं। ये आप ये आवाज़ सुन सकते हैं। कंप्रेसर हमारा बिल्कुल ठीक है, ऑन हो गया। और एम्पेयर पे भी ये 0.7 एम्पेयर ले रहा है, जो कि लोड के बगैर बिल्कुल ठीक है। प्रेशर वगैरह ठीक है। ये हमारे चार्जिंग लैंप।